अस्सलाम वालेकुम गाइस, क्या हाल आप सबका। उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। और अभी हम यहाँ पे जा रहे हैं, मैं अभी बर्मिंघम में, और यहाँ पे अभी हम जा रहे हैं यहाँ पे जो एडजबास्टन क्रिकेट ग्राउंड है वहाँ पे आज बॉनफायर नाइट है, तो वहाँ पे अभी हम जा रहे हैं। उसके हमने टिकट्स बुक किए हुए थे। अगर आप यूके में रहते हैं तो आपको पता होगा कि यहाँ पे जो लोग हैं वो हर साल 5 नवंबर को जो है वो बॉनफायर नाइट जो है वो मनाते हैं। और आई थिंक काफ़ी ज़्यादा जो लोग हैं उनको इसके पीछे की जो रीज़न है वो मालूम नहीं होगी कि ये बॉनफायर नाइट जो है वो बेसिकली क्यों मनाते हैं। तो बेसिकली ये सालाना एनिवर्सरी मनाते हैं हर 5 नवंबर को, क्योंकि तकरीबन 1605 में कुछ लोग थे, कुछ उनको गाय फोक्स के नाम से जानते हैं। वो बेसिकली उनकी कोशिश थी कि जो हाउसेस ऑफ पार्लियामेंट की जो बिल्डिंग है जो लंदन में, उनकी कोशिश थी कि उसको जला दिया जाए। उस पर उन्होंने उसको जलाने की कोशिश की थी, अटेम्प्ट किया था, लेकिन वो उसमें नाकाम हो गए थे, जिसकी वजह से उसकी खुशी में जो उन्होंने उसको नाकाम बनाया था, उसकी खुशी में जो है वो ये बॉनफायर नाइट जो है वो मनाते हैं। तो ये तकरीबन 1605 में ये वाक़या हुआ था। उस वक्त जब ये हुआ था वो एक ग्रुप था कुछ लोगों का, तो उनकी कोशिश थी कि उस टाइम का जो किंग था, किंग जेम्स वन, और उसकी गवर्नमेंट को वो ख़त्म करने की कोशिश कर रहे थे, क्योंकि इसके पीछे जो रीज़न थी वो रिलीजियस रीजन थी बेसिकली। और जो कैथलिक रिलीजन है उसके बारे में वो चाहते थे कि उसका राज हो, तो उस वजह से ये हुआ था। लेकिन वो जो लोग इस पार्लियामेंट पे अटैक करने जा रहे थे और उसको जलाने के लिए जा रहे थे, उनमें से ही एक बंदा था जिसका दोस्त वहाँ पार्लियामेंट के अंदर जॉब कर रहा था। तो उसने अपने दोस्त को बताया था कि आप जो 5 नवंबर का जो दिन है उसमें आप पार्लियामेंट में ना रहना, यानी कि वहाँ से दूर चले जाना कहीं पे। तो इस तरह से ये जो बात है लीक हो गई थी, और यूके की जो गवर्नमेंट है उनको पता चल गया था, और उस तरह उन्होंने उनको नाकाम बनाया था। और उसके बाद फिर उन्होंने जो लोग थे उनको पकड़ लिया था, उनको सज़ा सुना दी गई थी। तो बेसिकली ये रीज़न है इसके पीछे। तो मैं अभी यहाँ पे जा रहा हूँ। अभी गाड़ी हमने उधर पीछे पार्क की है और हम थोड़ा सा वॉक करके यहाँ पे जो एडजबास्टन क्रिकेट ग्राउंड है वहाँ पे जा रहे हैं। और अभी मैं जाके आपको जो भी वहाँ पे कुछ होता है, वहाँ पे एक लेज़र शो है, और जो कुछ भी होगा मैं अभी आपको जाके दिखाता हूँ। सो गाइज़, ये सामने स्टेडियम है। अभी मैं स्टेडियम के बिल्कुल पास जो हम अभी पहुँचे, यहाँ पे इस तरफ हमारी ये देखें, ये एंट्रेंस है। यहाँ पे ये कैनन हिल पार्क है, जो अब अगर आप बर्मिंघम में रहते हैं तो आप इसके बारे में जानते ही होंगे, काफ़ी जो है वो बड़ा पार्क है। और यहाँ पे मैं गया हूँ 1-2-3 दफ़ा। यहाँ पे अपने जो लोग हैं वो काफ़ी ज़्यादा होते हैं, यानी कि पाकिस्तानी इंडियन जो है। और ये सामने आपको स्टेडियम नज़र आ रहा होगा। मैं अभी आपको इसकी तरफ लेके जाता हूँ और अभी आपको दिखाता हूँ। ये सामने नेट्स लगे हुए हैं जहाँ पे वो प्रैक्टिस वगैरह करते हैं। एक दफ़ा मैं यहाँ पे आया था और हसन अली से मेरी मुलाकात हुई थी, जो पाकिस्तानी क्रिकेटर है। तो गाइस, अभी मैं ये यहाँ पे पहुँचा हूँ, ये स्टेडियम के बाहर। ये यहाँ पे कुछ ये सब कुछ चल रहा है। ये सामने स्टेडियम है, यहाँ से लोग जो है वो एंटर हो रहे हैं। अभी मैं आपको यहाँ पे अंदर लेके चलते हैं। यहाँ पे कुछ टिकट्स वगैरह चेक कर रहे थे, सिक्योरिटी वगैरह बैग वगैरह चेक किए, जिसकी वजह से हमें थोड़ा सा टाइम लग गया वहाँ पे। और ये स्टेडियम के बाहर के जो मनाजर हैं वो ये देख सकते हैं आप यहाँ पे। यहाँ पे चेकिंग हो रही थी हमारी। और ये जो पीछे ये एडजबास्टन क्रिकेट ग्राउंड है, यहाँ पे ये हमारे हसन भाई की पिक्चर लगी हुई है। मैंने कहा चले आपको दिखा देता हूँ। सो गाइस, अभी हम यहाँ पे पहुँच रहे हैं। ये अभी हम आई थिंक बहुत जल्दी आ गए, यहाँ पे इतने ज़्यादा लोग नहीं हैं, लेकिन ये देख सकते हैं आप, ये बर्मिंघम में एडजबास्टन क्रिकेट स्टेडियम है। Get ready!
वर्क हो रहा था, ये देख सकते हैं आप। और अभी जो है ये फिनिश हो गया, अभी हम घर की तरफ जा रहे हैं और मैं अपनी वीडियो को यहाँ पे ख़त्म करने के लिए जा रहा हूँ। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।